दोस्तों, क्या आपने कभी ये नोटिस किया है कि जब भी हम नर्सरी से कोई प्लांट लाते हैं तो उस टाइम तो वो काफ़ी हेल्दी और अच्छा दिखता है, लेकिन जब हम उसे अपने घर में लगाते हैं तो या तो वो सूखने लगता है या उसमें अच्छी ग्रोथ नहीं दिखती है। तो ये बात मैंने नर्सरी वाले से खुद पूछ ली। नर्सरी वाले अपने पौधे में हर 4 से 5 दिन में ये सरसों की खली का पानी डाइल्यूट करके डालते हैं, जिससे इनिशियली प्लांट्स में बहुत अच्छी ग्रोथ बनी रहती है, और साथ ही गोबर के कंडे का पानी भी यूज करते हैं। लेकिन एक बात का आपको ध्यान रखना है कि सरसों की खली का पानी आपको गर्मियों में अपने प्लांट्स में नहीं यूज करना है, वरना आपके प्लांट्स जल जाएंगे। आपको सिर्फ गोबर के कंडे का